हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे सूजी और आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो इसके लिए सबसे पहले हमें डो तैयार करना होगा। 1 कप सूजी में आधा कप दही मिलाकर आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, नमक डालेंगे स्वादानुसार और 1/4 टीस्पून यहाँ पर बेकिंग सोडा डाला है। इन सब चीज़ों को मिक्स करके एक डो तैयार कर लेंगे, ढक कर रख देंगे। अब एक पैन में ऑयल डालेंगे, इसमें डालेंगे जीरा, मस्टर्ड सीड्स, कटा हुआ प्याज, कटी हुई अदरक और हरी मिर्च। इनको हल्का सा सौते कर लेंगे। फिर डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। अब डाल देते हैं थोड़े से मसाले, हल्दी, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर, नमक, कश्मीरी लाल मिर्च और 2 मीडियम साइज़ के आलू बॉईल करके मैश कर दिए हैं। इनको भी यहाँ पे मिक्स कर दिया। सब मसालों के साथ आलू को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे फ्रेश कटा हुआ धनिया डाल दिए। धनिया को भी आलू के साथ मिक्स करेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे स्टफिंग को। 10 मिनट बाद आप देखिए यहाँ पर डो भी सेट हो गया और स्टफिंग भी ठंडी हो गई है। डो में से एक पोर्शन निकालेंगे।